तो आज हम टीएमकेसी के साउंड इफेक्ट सुनेंगे और उनके कैरेक्टर गेस करेंगे। तो और उसमें से कितना गेस सही होता है कमेंट करके बताना है। तो भाई सोडी है। यस भाई सोडी, उसका इफेक्ट है ये वाला। ये वाला भाई बबीता जी देखता है उसको तभी व्यवस्था है लगाना। यस भाई बबीता जी। भाई यहाँ पर अब्दुल। यस भाई, हम लोग तो सिर्फ जय श्री राम बोलते हैं। यस भाई। ये भिड़े। यस भाई भिड़े हो गए। यस भाई भिड़े, ये भिड़े के पीछे लगाना बसता है। ये तो चंपक लाल है भाई। चंपक लाल जब थोड़ा गुस्सा हो तो तभी इफेक्ट उसका बसता है। ये लास्ट वाला मैं कोई बता दे। आपका कितना केस सही हुआ जल्दी से बताना, नीचे सब्सक्राइब करना ना भूले।